चल मेरे कछुए, चल दौड़ मेरे कछुए, भाग यार। अरे थोड़ा फास्ट हो जा भाई, मेरे कछुए बहुत दूर से लेके आया हूँ तुझे। अरे ये कौन मुझे बार बार इशारे कर रहा है, मुझे कौन बुला रहा है? अच्छा जी, तो कल्लू का इशारा है, कल्लू के पास जाता हूँ मैं। जब तक दोस्तों यार प्लीज आप एक वीडियो को एक लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कमेंट में बता दो कल्लू का इशारा कैसा लगा आप लोगों को। अरे बाबू ये किसका इशारा था? अरे चंपा इधर घूमो, देखो मैं तुम्हें एक डांस का स्टेप सिखाता हूँ। अरे साला ये पानी किसने फैला दिया, भीग गया पूरा मैं तो। अरे आजा बाबू, पोटली लेके आया हूँ, दारू पियेंगे बैठ के मस्त मजे लेंगे। अबे साले कल्लू रहने दे, मार देगी तुझको तो, साले टाइम आने वाली तुझे पता है।